मज़ा। तो आज हम आपको बनाना सिखाएंगे बहुत मज़ेदार सी बीफ फ्राइड चॉप्स। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे बनती हैं। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। मेरी इस वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दें। ओके गाइस, तो बीफ फ्राइड चॉप्स बनाने के लिए हमें इन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। ये आप 7 से 8 बीफ की चांपे ले लें, 1 कप दही ले लें, 1 टेबलस्पून लेमन जूस ले लें, 2 टेबलस्पून आप पपाया पेस्ट ले लें जो कि हमने आपको बनाना सिखाया था, 1 टेबलस्पून ग्रीन चिली पेस्ट ले लें, 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ले लें। ये आप किसी भी कंपनी की वॉरस्टरशायर सॉस ले लें, ये हमें 1 टेबलस्पून चाहिए। 2 टेबलस्पून आप वाइट विनेगर ले लें। 3 से 4 टेबलस्पून आपको, इसमें जो मसाले जाएंगे वो कुछ यूँ हैं: 1 टीस्पून चाट मसाला, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून सुरख मिर्च पिसी हुई, 1 टीस्पून काली मिर्च, 1 टीस्पून गरम मसाला पिसा हुआ, 1 टीस्पून काला नमक, 1 टीस्पून लाल कश्मीरी मिर्च पिसी हुई, 1 टीस्पून भुना और पिसा हुआ सफ़ेद ज़ीरा। तो चलिए आए मेथड देखते हैं। सबसे पहले आप एक बाउल ले लें और उसमें 1 कप दही ऐड कर दें, लेमन जूस ऐड कर दें, पपाया ऐड कर दें, ग्रीन चिली और लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर दें, सारे स्पाइसेस ऐड कर दें, वन टेबलस्पून वॉरस्टरशायर सॉस ऐड कर दें, 2 टेबलस्पून विनेगर ऐड कर दें, 3 टेबलस्पून ऑयल ऐड कर दें, अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर दें। ओके गाइस, तो अब हमारी मैरिनेशन रेडी है। सबसे पहले आप अपनी चॉप लें और उस पर इस तरह से फोक की मदद से होल पंच कर दें। आप होल हैमर से भी पंच कर सकते हैं और इसको एक एक करके इस मिक्सचर में डिप करते जाएं। इसी तरह सारे करते जाएं और मिक्सचर में ऐड करते जाएं। ओके गाइस, तो अब आप ये देख सकते हैं हमारी चॉप्स पे अच्छी तरह मसाला लग गया। अब हम इसे ओवरनाइट मैरिनेट होने के लिए ढक के रख देंगे और बाकी का प्रोसीजर हम आपको बाद में बताएंगे। ओके गाइस, तो अब आप देख सकते हैं हमारी जो चॉप्स हैं वो ओवरनाइट मैरिनेट हो गई हैं। अब हम इन्हें एक पैन में डालेंगे। मसाले के साथ अब आप इसमें इतना पानी ऐड करें कि जो आपकी चॉप्स हैं वो अच्छे से गल जाएं। मिक्स कर लें अब आप इसको अच्छी तरह। अब आपने इसको मीडियम फ्लेम पे ढक के रख देना है 45 to 50 मिनट्स के लिए। ओके गाइस, तो अब हमारी चॉप्स बहुत अच्छे से गल गई हैं। अब हम इन्हें थोड़ी देर के लिए और भूनेंगे ताकि इनके ऊपर जो मसाला है वो अच्छी तरह चढ़ जाए। ओके गाइस, तो चॉप्स को मसाला अच्छी तरह लग गया। अब आप एक पैन ले लें और उसमें ऑयल ऐड कर दें और ऑयल को गर्म होने दें। जब ऑयल गर्म हो जाए तो उसमें 1 by 1 एक एक करके चॉप्स उठा के तो इस ऑयल में डालते जाएं।
इसी तरह 1 बाय 1 सारी चॉप्स उठा के ऑयल में डाल दें और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करते रहें। जब चॉप्स एक साइड से फ्राई हो जाएं तो इनकी साइड चेंज करते जाएं। It's delicious. ओके गाइस, तो देखा आपने कितनी मज़ेदार सी हमारी बीफ फ्राइड चॉप्स बनके तैयार हो गई। आई होप आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, और अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें। मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।